बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन। हिचकी की बेहतरीन दवाई मैग्नीशिया फास है। और ऐसी हिचकी कि जिसको किसी तरीके से आराम ना आ रहा हो, मैग्नीशिया फास को सामने रखें। अगर मैदे की साथ प्रॉब्लम है तो नक्स वामिका को भी साथ ले लिया जाए। और इसी तरह अगर ज़हनी डिप्रेशन वगैरह या इस तरह के मामलात हैं तो इग्नेशिया भी साथ शामिल की जाए। तो बहरहाल मैग्नीशिया फास और नक्स वामिका, इन दोनों को सामने रख कर जो है, अगर हिचकी का इलाज किया जाए तो ये दोनों बेहतरीन दवाइयाँ हैं। और इसी तरह इग्नेशिया को भी मलहूज़ खातिर रखना चाहिए।